ये और इसका मुँह था ना आ रहा है। सचिन के बारे में कुछ बताओ, इसका नाम क्या है कुत्ते का, इसकी खासियत बताओ इस वाले की। बताओ नाम। ये तो भैया जर्मन से आया ना माल। अच्छा। और ऐसे नहीं है रोटी हमें हो ना हो, इंसानों को हो ना इन्हें जरूर मिलेगी। अगर 2 रोटी है तो आधी रोटी, 1 रोटी हमें इन्हें खुलानी है, एक अपने पेट में। तुम अपने कुत्तों को बुलाओ हाँ को। बादशाह आजा। ये तो है ले। सारे कुत्तों का ले। आगे वाले दीवानी लगा इनकी भाई आजा। साहब। चुप हो जा चुप। ये है जी। क्यों ये झूठ नहीं बोला, ये कसम नहीं खावा है, अल्लाह की कसम कर लूँ ना, ये कसम ही ना खावा है। तो लुच्चापन नहीं करा, गद्दारी नहीं करा। अब यार कर ले, गद्दारी करेंगे, झूठ बोलेंगे, कल परसों इंशाल्लाह उस तारीख ना होती पूरी। तो चाचा एक बात है, ये कुत्ते एक तरफ तुम्हारी बहू एक तरफ, तो तुम किसे ले जाओगे साथ में? मैं तो कुत्तों के साथ ले जाऊंगा, बहू छोड़ दूंगा। अच्छा बहू छोड़ दोगे? इन पर लोन ले लो 5 लाख रुपए, जब तुम इतनी ना मेहनत। लोन ना 1 रुपया भी नहीं चाहिए, जो कमाऊंगा इन्हें खुलाऊंगा। इंसानों कम खुलाऊंगा, इन्हें खुलाऊंगा तो मदद इनकी करूंगा। मल्लम पट्टी अब दवा, उसकी दवा आई 700 रुपए की, कई बार चलेगी, कुतिया फिर मर गए, बच्चे 8, फिर बच्चे अब 2। इन्हें पालता रहूंगा। और हमारे मुसलमान पक्के झूठ बोलते नहीं, हाँ सही। पक्के मुसलमान झूठ बोलते तुम्हारे पीछे अजगर आए हैं। नहीं। ये अजगर इन्होंने अपनी घरवाले के डंक मारा था, मर के चली। तो ये कुत्तों से ऊपर है फिर। ये इंसान है। अच्छा अजगर भी जो यहाँ खड़ा हो देख, ये साइड में खड़ा हो। कुत्ते ही पाले बढ़िया है। नहीं वाण ले, क्योंकि फिल्म बना रहा बेचारे। इसके देखो फिल्म देखो, इसके पीछे उड़ेगा। देख। पीछे लाते हैं पिछवाड़ा। नहीं यू के बत्ते में जी है। फिर वो बता रही कहाँ की है। एक को पकड़ो सामान से, पकड़ो। या दिखा जी जब